हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एवरीवन। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि सब ठीक होंगे, सब अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, टुडे इज माय अनदर राइड। इस राइड का नाम है C8 डिस्कवरी राइड्स विद द राइडरनी ग्रुप, और ये भी एक ब्रेकफास्ट राइड है। मेरा जो ग्रुप है उसका नाम है द राइडरनी। तो आज अप्रॉक्स 27 to 30 राइडर्स के बीच में जो है सारी वुमेन्स राइडर्स जो है हमारे बीच में रहेंगी। और अभी जो है सुबह के 5 बज रहे हैं, तो बस मुझे निकलना है। और आज मैं अपने स्कूल की एक डांस मैम के साथ जा रही हूँ जिनका नाम अश्मिका मैम है। शी इज़ वेरी टैलेंटेड एंड यू नो गाइज कि वो वेस्टर्न सिंगिंग बहुत अच्छा करती है एंड वो अभी सीख रहे हैं, वो भी प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में अगर वहाँ पे हमें चांस मिला तो मैं अपना गिटार भी कैरी करके ले जा रही हूँ। तो ठीक है फ्रेंड्स, फटाफट मुझे रेडी होना है। 5 मिनट्स में अश्मिका मैम रेडी है। मैं पहले खुद रेडी होंगी, फिर जाऊंगी, उन्हें पिक करूंगी। उनका भी यहाँ पे सेक्टर 57 में घर है। जो हमारा असेंबली पॉइंट है वो है द्वारका में। को C8 वालों ने स्पॉन्सर्ड किया है इस राइड को, तो हमें C8 शॉपी जाना है। C8 शॉपी जो कि है द्वारका में। यहाँ से निकलूंगी, 50 मिनट्स मैप में दिखा रहा है। तो ठीक है फिर फ्रेंड्स, मिलते हैं C8 शॉपी द्वारका पे। फिर वहां से हम लोग को जाना है पेट शॉप, वो मैं आपको बताऊंगी। ब्लॉग के साथ बने रहिए। इतनी जल्दी क्या है, देखो ना मैं 5 बजे से उठी हुई हूँ यार। तो वुमेन्स डे आ रहा है, वुमेन्स डे, और उसके साथ साथ होली भी आ रहा है। तो ठहरिए, बाकी की वार्तालाप चलती रहेगी। मिलते हैं फिर फ्रेंड्स। अब मैं रेडी हो गई हूँ। ये रहा मेरा गिटार और ये रहा अश्मिका मैम का हेलमेट। तो बस मुझे लेट हो रहा है, मैं फटाफट निकलती हूँ और आपसे वहीं पे मिलती हूँ डायरेक्ट शॉपी पे, C8 शॉपी पे। फ्रेंड्स फाइनली मैं C8 शॉपी पे आ गई और ये देखो मेरी 2 राइडर्स कह रही है राइड तो अभी हो गई है, पता नहीं आगे क्या होगा। और ये रही अश्मिका मैम, हाय। बाकी जो मेरी राइडर्स फ्रेंड्स हैं वो लव फ्रॉम केरला, गोरखपुर। ओके, आई एम गुड। फाइनली हमारी एडमिन साहिबा शोर मचाते हुए अभी इनसे मिलेंगे हम लोग। हेलो, फिर कैसे हो? बढ़िया, एकदम बढ़िया। चढ़ दी कला। द्वारका में रहते हुए इतना लेट, सोचो। गुड़गांव वाले लोग पहले आ गए, नोएडा वाले लोग पहले आ गए, ये बगल में रहते हैं। पूछो क्या हुआ था? पूछो क्या मेरी हुआ? बाइक की चाबी घर रह गई थी और मैं आधे रास्ते पहुंच गई थी। मतलब किस चीज से? मैं बाइक से आई थी ना, तो बाइक की चाबी घर पे कैसे थी? क्योंकि सेंसर वाली यही था। हाँ, फिर उनकी पॉकेट में चाबी थी, मैं स्टार्ट करके निकल आई। भाई इसीलिए इतनी कॉम्प्लिकेटेड बाइक नहीं होनी चाहिए यार। यही होता है राइड पे। फिर बगल में रहो। इधर यू कैन हैव अ लव लाइफ, दोनों में से एक ही चलती है। तो अभी हम लोग गुडीज ले लिए हैं, फॉर्म फिल कर दिए हैं। अश्मिका मैम वॉशरूम गई है और अभी हम लोग कुछ रिफ्रेशमेंट मिला है, वो हम लोग खा के फिर यहाँ से निकलेंगे। हाँ जी। सो फ्रेंड्स फाइनली आज प्रीत मैम ने मुझे 1 साल पुराना गुडी ये देखो वापस से दिया है, द अनफॉरगेटेबल हीरोज। क्यों दिया है? क्योंकि राइड खत्म होने से पहले ये लोग निकल गए थे। हाँ, उसकी सजा है। और मैं इनके बिहाफ पे चीजें इकट्ठी करती फिर रही हूँ। बताओ, ये देखो, ये उससे याद आया मधुरिमा और 1 मोर पर्सन इनकी लास्ट टाइम वाली रह गई थी। थैंक यू सो मच प्रीत मैम। और ये मैंने जब डेट देखा इस पे 27 मार्च जो आने वाला है 2022 1 ईयर एनिवर्सरी। 1 ईयर एनिवर्सरी। कौन जा रहा है? परवीन है और मैं द्वारिका से हूँ। बुलेट राइड बहुत अच्छी लगती है और मेरा मोन मेटो है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, कि ये ही मैं अपने बुलेट से प्रचार करती हूँ। क्योंकि हमारे देश में 100% लड़कियाँ हैं, लेकिन सिर्फ 20% लड़कियों को ही शिक्षा मिला है, स्पोर्ट्स मिला है, मेडल मिला है, बुलेट भी मिला है। 80% लड़कियाँ अभी भी पीछे हैं। इसलिए मैं यही चाहती हूँ कि जो 80% पीछे है, हम 20% लड़कियाँ उसको आगे लेके आए। वाह, क्लैप, क्या बात है। और द मोर विजिबल वी आर, तो मोर गर्ल्स भी ऑन गोरखपुर वाले चिप्स खाने में बिजी, मीठा खा नहीं सकते सुबह सुबह। और ये मिलो मीठे की खादान दुकान, जितना मीठा दे दो लगता ही नहीं शरीर पे। राइट। और यस, डोंट फॉरगेट आधी राइड करके आए हम लोग करके यार ना। यस, इनसे पूछो, आप बताओ अपना एक्सपीरियंस।
मेरा आज का हाँ, बस यार आ गए बस आ गए सुबह उठे कितना किलोमीटर? उठना सबसे यार ये मैंने चेक नहीं किया हाउ मच किलोमीटर मैं सबसे अराउंड 1 आवर नहीं मेरा 54 किलोमीटर है। कहाँ से? नोएडा से वहाँ ओह माय गॉड, सबसे ज्यादा दूर यही है। एंड आपको 2 किलोमीटर? ये बगल से आई है। ओह माय गॉड। Vehicle is going to be the Etios. Second one is going to be the Harley Davidson. After that, you start with the formation and you stick to it. First of all, the rider at the front is going to decide if they are going to go in a single file formation or double. Now this road is narrow, most likely single. After that, we can try for double. For double, staggered. Do not ride parallel to the rider adjacent to you, slightly behind, so that you have enough space to react and brake on time in case there is an emergency. Now, the rider in the front is going to dictate the speed. Now, you have to ensure that we ride within the limits, and that encompasses the skill level of everyone. I'm going to be riding at the back. The ambulance is going to be at the back. So take care of that. Other than that, just ride safe, ride easy. Do not overreach. Do not try to go beyond your own limits. So take it easy and just enjoy the ride. More than that, if there's any problem, just do regular signals. We are not going to go with the hardcore signals, because again, it is not something I can explain to you in this briefing. But then again, anything happens, just signal, use indicators, brake on time, maintain a healthy gap so that there is enough time to react, to brake. Other than that, just take it easy, ride easy, and we can start now. ठीक है, क्लियर है। दिस इज फॉर स्लो डाउन, दिस इज फॉर पिकअप। आगे जाने के लिए आगे किसी को जाना नहीं है। फॉर्मेशन कोई ब्रेक नहीं करेगा। शुरू में अपने आगे का, पीछे का या साइड वाला जो भी राइडर, एक बार ध्यान रख लो, उसी के पीछे चलना है। और एक भी राइडर वैसे तो मिसप्लेस होगा नहीं, वी गॉट मार्शल, बट कभी भी लगता है कि मिरर में जो दिख रहा था वो नहीं दिख रहा, जो आगे था वो इधर उधर हो गया, यू हैव टू लेट द टेल नो, ठीक है। और अगर बीच में कोई भी प्रॉब्लम आती है, बाइक में प्रॉब्लम आ रही है, पेट्रोल आई वो सारे फिल करवा के लाए हैं ना पूरी तरह, बीच में कोई भी प्रॉब्लम आती है, बाइक साइड पे करनी है, टेल पे जो भी पर्सन होगा यू लेट देम। और ग्रुप में सारे एडेड हैं, वहाँ पर अपनी लाइव लोकेशन भेज देंगे, कोई भी प्रॉब्लम आती है मैसेज ड्रॉप कर देंगे। ओके ना? या फ्रेंड्स, जैसा कि हमें कहा गया था कि टायर का हेल्थ चेकअप होगा, तो वो अब स्टार्ट हो गया है। अभी ये रॉयल एनफील्ड मैटर का हो रहा है, अब इसके बाद मैं अपना करवाऊँगी। फ्रेंड्स, हम लोग को ये जैकेट मिली और हम लोग इसको पहन के अब रेडी हैं। मैम को देखो, राइडरनी के बैच के साथ कितनी कूल लग रही है। गोरखपुर को देखो हम लोग ट्रैफिक पुलिस की तरह लग रहे हैं ना, बट अच्छा लग रहा है। यस, शो मी द सीट ऑन द बैक। यस, कूल। हम लोग अच्छे लग रहे हैं पहले, सूट्स अस। तो ये रहे हमारे ब्रांड एम्बेसडर सीएट शॉपी। ओह माय गॉड। और ये हमारी फोटोग्राफर साहिबा जो कि फोटोज लेने में बिजी है। नेक्स्ट कौन है भाई सेलिब्रिटी बनने के लिए? यस, ओके। प्रीत मैम का बुलावा आ गया है, अब हम लोग को बाहर जाना है। ओह माय गॉड, सेकंड ब्रांड गोरखपुर वाले बेहोश होने वाले हैं ये फोटो देख के। फाइनली हम लोग का स्टॉपेज आ गया है, पिट स्टॉप। और बालों को ठीक करते हुए लोग यहाँ पे जावा राइडर्स सब हम लोग अंदर जाएंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे। ये एक और फेलो ब्लॉगर बहुत ज़्यादा ब्लॉगिंग कर रहे हैं। वॉच आवर चैनल, watch our channel. यस, Like and subscribe and just keep on following us. राइट।
Somebody knows you. Somebody needs you. Somebody cares about you. Somebody can't breathe without you. It's lonely. Somebody hurts when breathing sleep. Somebody's me. Somebody's me. मेरे को लिया इनको लिया दरवाज़ पे मेरे दिल की जो रखे है तूने कदम, तेरे नाम पे मेरी जिंदगी लिख दी मेरे हमदम। हंसी का कभी जीना जीना कैसे जीना, हंसी का कभी तेरे ऑन द टेबल। चुप है बात हमने परफॉर्मेंस कर ली, हमने खा भी लिया और बस अब हम लोग निकलते हैं। अश्मिका मैम की तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, इसलिए उन्होंने परफॉर्मेंस नहीं दी, बट यस आई होप कि नेक्स्ट टाइम में वो जरूर सिंगिंग करेंगे। चलते फ्रेंड्स, बस अब हम लोग निकलने जा रहे हैं यहाँ से। अप्रॉक्स 1 आवर 9 मिनट्स का डिस्टेंस दिखा रहा है, ये देखो पिट शॉप से। तो लेट्स सी कितना टाइम लगता है हमें। फिर मैं अश्मिका मैम को उनके घर पे ड्रॉप करूँगी और फिर उसके बाद मैं अपने घर पे आप लोगों से मिलती हूँ। ओके, ये देखो हियर्स द बाय बाय। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं।